आज कुछ अजीब हुआ मेरे साथ, ठीक है। आई एम नॉट श्योर ये प्रेगनेंसी सिम्टम है कि क्या है, मुझे नहीं पता, बट मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ। 9:30 पे जब मैं उठी सुबह में, तो थोड़ा सा वियर्ड एक आवाज़ से उठी, एंड व्हाट वाज दैट आवाज़ वाज, मेरी जो रिब्स थी, मुझे ऐसा फील हो रहा था मेरी हर ब्रेथ के साथ, जो भी मैं सांस ले रही हूँ उसके साथ कुछ ऐसा क्लिंच सा नॉइज़ आ रहा था, मतलब कि दो चीज़ें आपस में जैसे टकरा रही हूँ वैसे। मैं बहुत घबरा गई बिकॉज मैं नींद से उठी थी। आई सॉ द टाइम 9:30 हो गया और अभिषेक वॉज नॉट हियर, ही वॉज आउटसाइड इन दैट अदर रूम। तो अभिषेक को बुलाया मैंने कि अभिषेक अभिषेक, सो ही ऑल्सो गॉट स्कैर्ड कि क्या हो गया, ये नींद से उठी है, एंड ही केम रनिंग। गाइस वेलकम टू द व्लॉग। मैं आ गई हूँ सुबह सुबह बहरोड में नाश्ता करने के लिए। आज घर पे नाश्ता नहीं बनवाया हमने, और मेरी सासू माँ भी बाहर गई हैं अपनी बहन के यहाँ, तो हम अभी उन्हें ड्रॉप करके आ रहे हैं। हमने सोचा नाश्ता हम बाहर ही कर लेंगे, और हम आ गए अपनी फेवरेट जगह पे, जो हमारा एक फेवरेट स्पॉट है छोले कुलचे का। और मैं गाड़ी में बैठी हूँ क्योंकि बाहर बहुत धूप हो रही है और बहुत भीड़ है यहाँ पे। तो अभिषेक गए हैं नाश्ता लेने के लिए, एंड देन नाश्ता करते हैं। आज बहुत सारे प्लान्स हैं, बाहर जाना है, कुछ सामान वामान लेना है, तो देखते हैं आज का दिन कैसे जाता है। वैसे तो मैं कुलचों की जगह छोले के साथ भटूरे प्रेफ़र करती हूँ बीइंग अ सिंधी, लेकिन आज अभिषेक ने जब बोला कि चलो छोले कुलचे खाते हैं, तो मैं आ गई उसके साथ देने के लिए। एंड उसके बाद मैंने अपनी आइसक्रीम भी खाई, जो कि बास्किन रॉबिन्स से मैं ज़रूर खाती हूँ ऑन द वे। एंड घर आकर के मैं सो गई थी, तो इसलिए बीच का कोई पार्ट नहीं है। शाम को हम गए थे खाटू श्याम बाबा के मंदिर में, जो कि यहीं लोकल नीमराना में ही है। तो वहाँ पे हम गए थे दर्शन करने के लिए बाबा के, एंड बहुत मज़ा आया। आरती चालू ही होने वाली थी, लेकिन उससे पहले मैं निकल गई थी। और वापस आते वक़्त इतना खूबसूरत सनसेट हो रहा था, इतना सुंदर लग रहा था देखने में, बट कैमरा जो है वो कैप्चर नहीं कर पाया। ओके, सो इट्स ऑलमोस्ट नाइट टाइम एंड मैं आ गई हूँ अपने रूम में। दूध वगैरह पी लिया है मैंने। ऑलमोस्ट 8:30 हो रहा है इस वक्त। आई वॉन्टेड टू डू सम ऑफिस का वर्क, लेकिन मेरा मन नहीं कर रहा, मतलब बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा, आलस चढ़ रहा है मुझे। आई वॉन्टेड टू शेयर वन थिंग विद यू गाइज। आज कुछ अजीब हुआ मेरे साथ, ठीक है। आई एम नॉट श्योर ये प्रेगनेंसी सिम्टम है कि क्या है, मुझे नहीं पता, बट मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ। सो आज सुबह मेरी नींद खुल गई थी 4 बजे। कुछ आवाज़ें आ रही थी बाहर से, तो मेरी नींद खुल गई थी ना। मैं 6 बजे तक जाग रही थी। मैंने बिल्कुल फ़ोन नहीं उठाया अपना, लेकिन क्या था कि मतलब मैं जाग रही थी, इधर उधर मैं पलट रही थी बैठी। बेबी भी मूव कर रहा था, किक्स पड़ रही थी। सो सम हाउ आई मैनेज टू स्लीप एट 6 o'clock, एंड देन 9:30 पे उठी मैं। 9:30 पे जब मैं उठी सुबह में, तो थोड़ा सा वियर्ड एक आवाज़ से उठी, एंड व्हाट वाज दैट आवाज़ वाज, मेरी जो रिब्स थी, लाइक लिटरली हियर, यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा था मेरी हर ब्रेथ के साथ, जो भी मैं सांस ले रही हूँ उसके साथ कुछ ऐसा क्लिंच सा नॉइज़ आ रहा था, मतलब कि दो चीज़ें आपस में जैसे टकरा रही हूँ वैसे। एंड मुझे समझ नहीं आया, मैं बहुत घबरा गई बिकॉज मैं नींद से उठी थी। आई सॉ द टाइम 9:30 हो गया और अभिषेक वॉज नॉट हियर, ही वॉज आउटसाइड इन दैट अदर रूम। तो अभिषेक को बुलाया मैंने कि अभिषेक अभिषेक, सो ही ऑल्सो गॉट स्कैर्ड कि क्या हो गया, ये नींद से उठी है, एंड ही केम रनिंग। एंड मैं रिकॉर्ड नहीं किया, ऑब्वियसली आई वॉज लाइक लॉस्ट, अभी नींद से उठी थी। तो ही केम हियर एंड आई टोल्ड हिम कि देखो मुझे अजीब सी आवाज़ आ रही है अपने अंदर से। आई एम नॉट श्योर, इज़ इट लाइक मी हू इज़ लाइक इमेजिनिंग और समथिंग। सो ही हर्ड मी। वो ऐसे मतलब पीछे की तरफ बैक पे मेरे ऐसे कान लगा करके, और वो सुनने की कोशिश करने लगे, एंड ही एक्चुअली हर्ड द वॉइस। वो क्रैंकिंग सी वॉइस थी, लाइक दो चीज़ें आपस में ऐसे टकरा रही हूँ वैसी। जितनी बार मैं सांस ले रही थी उतनी बार वो आवाज़ आ रही थी। अब ओके, अभी ऑब्वियसली मैं घबरा गई कि ये कैसी वॉइस आ रही है। एंड देन अभिषेक जब उन्होंने सुना, सो ही वाज लाइक ओके इट्स नॉर्मल, ऐसा होता है। एंड आई वाज लाइक व्हाट्स नॉर्मल, ये कुछ अजीब सी आवाज़ आ रही है मेरे अंदर से, व्हाट इज़ दिस। एंड इट्स नॉट समथिंग कि बेबी की कुछ ब्रीदिंग की आवाज़ है या क्या, मुझे नहीं पता कुछ आती है या नहीं आती है, प्लीज़ डोंट जज मी। लेकिन मैं ना बहुत घबरा गई, मैंने कहा ये कैसी आवाज़ है। सो ही सेड जहाँ यूट्रस जो है स्ट्रेच हो रहा होता है, वो रिब्स की तरफ ऊपर की तरफ बढ़ रहा होता है, तो रिब्स आपस में टकरा रही होती हैं। एंड आई वाज लाइक रियली। सो ही हैड दैट नॉलेज, मुझे नहीं पता था, मैंने कभी पढ़ा नहीं था, एंड आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दैट नॉइज़। अब मैंने रिसर्च किया, मैंने गूगल पे गई, मैंने देखा, तो मैंने वहाँ पे टाइप किया कि 8th मंथ ऑफ प्रेगनेंसी के 15 डेज़ बाद, एंड मैंने लिखा 8th मंथ ऑफ प्रेगनेंसी
मैं गूगल पे गई, मैंने लिखा 8th मंथ ऑफ प्रेगनेंसी एंड क्रैंकलिंग साउंड करके मैंने ऐसे कुछ रिसर्च किया उस पे गूगल पे कि मेरे रिब्स में से आवाज़ आ रही है, एंड गूगल सेड दैट इट्स नॉर्मल। और उन्होंने उसने भी और उस गूगल ने भी यही सेम बात बोली जो अभिषेक ने बोली थी, दैट यूट्रस आपका एक्सपैंड हो रहा होता है, विच इज़ एक्सपैंडिंग फ्रॉम बिलो टू अबव, एंड इसीलिए आपके जो रिब्स हैं वो आपस में टकरा भी सकते हैं, जो ऑर्गन्स हैं वो सारे एक जगह आ रहे होते हैं। सो आई वॉज लाइक ओके, दिस इज़ समथिंग न्यू, लाइक बहुत अजीब सी आवाज़ थी गाइज, मतलब हड्डी टकराने की जो आवाज़ होती है ना वो प्रॉपर आवाज़ आ रही थी। एंड आई वॉज रियली शॉक्ड, आई वॉज रियली स्केर्ड। वो सुन के मुझे डर लगा कि यार ये मेरे अंदर से क्या आवाज़ आ रही है। सो आई जस्ट वॉन्टेड टू शेयर दिस एक्सपीरियंस। आई एम नॉट श्योर किसी ने कभी मैंशन किया है व्लॉग पे या नहीं, बिकॉज आई एम रिकॉर्डिंग दिस प्रेगनेंसी व्लॉग्स, तो कुछ अजीब हो रहा है मेरे साथ, तो मैं चाहती हूँ कि मैं रिकॉर्ड करूँ यहाँ पे, सो दैट नेक्स्ट ईयर और एनी टाइम लेटर व्हेन आई सी दिस व्लॉग्स तो मुझे पता होगी मैंने क्या क्या वियर्ड सिम्टम्स उस टाइम किए हैं। तो आई जस्ट वॉन्टेड टू शेयर दिस विद यू गाइज। आई होप आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। मेरी लाइफ में अभी कुछ भी एक्साइटिंग ऐसा नहीं हो रहा है, बहुत सारा रेस्ट हो रहा है। हाँ, बीच बीच में हम कहीं जाते हैं, जैसे आज मुझे मंदिर जाने का मन था, खाटू श्याम के मंदिर। मुझे अजीब सा लग रहा था, मुझे लग रहा था मुझे जाना है, मुझे जाना है, मुझे जाना है। 3-4 दिन से मैं बोल रही थी कि मुझे जाना है, बट आई वॉज नॉट एबल टू गो समहाउ। आज गाड़ी अवेलेबल थी, संडे था आज, तो इसीलिए मैंने बोला शाम को कि चलो यार एक चक्कर मार आते हैं, बाबा को दर्शन दे नहीं आते, बाबा के दर्शन करके आते। तो मैं चली गई वहाँ पे, क्विकली मैंने दर्शन किए, 5 मिनट वहाँ पे थी, आरती शुरू होने वाली थी तो मैं पहले ही चली आई वहाँ से, बिकॉज मैं आरती अटेंड नहीं कर पाती हूँ। वहाँ पे जो लाउड स्पीकर्स होते हैं पूरे, वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होती, मुझे बहुत ज़्यादा नॉइज़ मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। आई डोंट नो प्रेगनेंसी की वजह से या क्या, बट कभी भी नॉइज़ बहुत ज़्यादा होती है, जैसे टीवी की भी नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो जाए, या फिर कहीं मतलब म्यूज़िक वगैरह बज रहा हो बहुत तेज़ कहीं बाहर किसी पार्टी वार्टी में, तो मुझसे नहीं बर्दाश्त हो रहा जब से मैं प्रेग्नेंट हुई हूँ। आई एम नॉट श्योर अगर बेबी को नहीं अच्छा लग रहा है या मुझे अच्छा नहीं लग रहा है क्या है, लेकिन सम हाउ आई एम नॉट एबल टू टॉलरेट हाई म्यूज़िक। एंड आरती के लिए भी वहाँ पे बहुत तेज़ तेज़ आरती होती है, तो मैं नहीं कर पाती। मैं जब भी वहाँ जाती हूँ मैं आरती से पहले माथा टेक के निकल जाती हूँ। तो बस आरती वहाँ पे चालू होने वाली थी तो मैं वहाँ से निकल गई। एंड दैट इज़ फॉर टुडे। आज का संडे इस तरह से निकला, एंड होल वीक तो हम कहीं वैसे भी नहीं जाते क्योंकि गाड़ी अवेलेबल नहीं होती है। आज गाड़ी अवेलेबल थी तो सुबह अच्छा सा नाश्ता भी किया, बाबा के दर्शन भी किए, एंड या दैट्स इट। आई होप आप इन्जॉय कर रहे हैं ये व्लॉग्स। अगर आपने पहले के व्लॉग्स नहीं देखे हैं देन गो एंड वॉच दैम। आई एम जस्ट शेयरिंग अ लिटिल बिट ऑफ माई लाइफ हियर ऑन अ डेली बेसिस व्हाट आई एम गोइंग थ्रू। और मैंने ये ज़्यादा व्लॉग्स बनाए नहीं हैं, कुछ थोड़े से ही व्लॉग्स बनाए हैं अपनी प्रेगनेंसी रिकॉर्ड करने के। सो इफ़ यू आर इंटरेस्टेड यू कैन वॉच अदर व्लॉग्स एज वेल, एंड इफ़ यू आर अ न्यू पर्सन हियर यू कैन डेफिनेटली सब्सक्राइब। आगे भी बहुत सारे व्लॉग्स आने वाले हैं, बेबी के व्लॉग्स आने वाले हैं, सो इन केस इफ़ यू आर इंटरेस्टेड यू कैन जस्ट सब्सक्राइब, एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट व्लॉग। बाय।